ये मेरे पास बनने के लिए आया था। फ़िलिप्स का AV रिसीवर है, FR996 डिजिटल AV सराउंड रिसीवर। ये इसमें प्रॉब्लम था नो साउंड। ये परफेक्ट चालू हो गया, ओके हो गया। ये देखो, अभी भी इसमें ऑप्टिकल लगाया हुआ मैंने, ऑप्टिकल में। तो ये पूरा ओरिजिनल काम किया है, कोई ऐसा अलग नहीं है, ओरिजिनल पार्ट्स डाले हुए। वैसे कोई रिसीवर आपको बनाने का होगा तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।